नमस्कार दोस्तों, वांथे आपका हार्दिक स्वागत है योगा विद योगी लाकुश यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम अभ्यास करेंगे एक अत्यंत प्रभावशाली प्राणायाम, उज्जाई प्राणायाम। ये प्राणायाम श्वसन प्रणाली को मजबूत करता है, मन को शांत करता है और खर्राटे, तनाव और अनिद्रा जैसी समस्याओं। उज्जाई प्राणायाम करेंगे। उज्जाई प्राणायाम गले में थोड़ा सा फोर्स देंगे और गले से साउंड का प्रोड्यूस करेंगे। सांस लेंगे और वहाँ पे कंप्रेस करेंगे कंठ में। और एक साथ में